नमस्कार दोस्तों। अगर आपकी कार भी स्टार्ट होने के बाद ऐसी आवाज करती है इस इंजन में आप देख रहे हो हैवी नॉकिंग साउंड। तो ये आवाज तब आती है जब आपकी कार का कनेक्टिंग रोड बैंड हो जाता है। तब ये आवाज आती है, तो आज इसे ही रिपेयर करने वाले हैं। ये कार का इंजन खोल लिया है। इसमें 1 नंबर और 4 नंबर कनेक्टिंग रोड बैंड है। उसे रिप्लेस करेंगे और हमारा यह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो अगर आपकी भी कार में कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। ऐसे ही कार नॉलेज वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल कारजी को सब्सक्राइब करें।